तो भाई पिछले वीडियो में हमने अपने मिनी जॉन डियर का म्यूजिक सिस्टम का सारा काम खत्म कर दिया था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इंडिकेटर को बनाएंगे। इंडिकेटर बनाने के लिए कुछ इस तरीके के पीवीसी शीट का टुकड़ा लेंगे एंड इसको ब्लिंक कराने के लिए यहाँ पे मैं पुरानी घड़ी का यूज करूंगा। लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे इससे कैसे बनेगा, तो इसका डिटेल वीडियो अभिषेक प्रोजेक्ट चैनल पर मिल जाएगी। बाकी जो इसका रिजल्ट नहीं देखेगा वो बड़ा पछताएगा। तो आज मैं तुम लोगों को लाइक एंड सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलूंगा, क्योंकि तुम इसका रिजल्ट देखने के बाद तुम वैसे भी कर देने वाले हो। तो इसको बनाने के लिए कुछ इस तरीके का एलईडी का यूज करूंगा। बाकी आप लोग इसका रिजल्ट देख के कमेंट में जरूर बताना।